Today we will unwrap Asim Jofa's 3-piece suit from its Abresham collection. You can see बहुत ही प्यारा कलर है. First we have embroidered side panels for front, right and left on non silk fabric. बेस कलर पर्पल है, इस पे लाइट पर्पल, डार्क पर्पल, सिल्वर जरी से एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है जो बहुत उठ रही है. साथ ही सिल्वर सीक्वेंस वर्क भी है. इट्स वेरी ब्यूटीफुल कलर कॉम्बिनेशन. ड्रेस काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है. ओपन स्टाइल शर्ट है, ये आप देख सकते हैं. देयर इज़ नो सेंटर पैनल. 30 इंच एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर दिया हुआ है फॉर फ्रंट दामन ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. 30 इंच एम्ब्रॉयडर्ड बैक दी है विद छन बूटी ऑन इट, ऑल्सो विद ब्यूटीफुल बॉर्डर ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. 1 मीटर एम्ब्रॉयडर्ड स्लीव्स हैं. स्लीव्स पे जगह जगह एम्ब्रॉयडर्ड मोटिव्स भी हैं और प्यारा सा चौड़ा बॉर्डर भी दिया हुआ है ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. 4 मीटर एम्ब्रॉयडर्ड लेस भी दी है फॉर फ्रंट एंड बैक चाक ऑन लॉन सिल्क. इसके साथ बहुत ही खूबसूरत 2.5 मीटर एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा दिया हुआ है. दुपट्टा सॉफ्ट शिफॉन मटेरियल का है जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है. दुपट्टे पर बहुत प्यारी छन बूटियाँ भी डली हुई हैं और साथ ही 2 साइडेड नाजुक सा बॉर्डर भी बना हुआ है. इस ड्रेस के साथ हमें 1.5 मीटर बड़े अर्ज का प्लेन डाइट ट्राउज़र दिया हुआ है विच इज़ ऑन नॉन सिल्क फैब्रिक. So don't waste any more time. Go right now on Asim Jofa's website www.asimjofa.com.